ठीक है, तुम लोग आराम करो। ए अवधेश, ये टीवी का इतना जोर से चला के रखे हो? हाँ? ए बेटा, अब शादी हो गया है, टीवी से आगे चलो, बीबी बढ़ो, उसका ख्याल रखा करो। हाँ, ए दुल्हन, सुबह उठने का कौनो जल्दी नहीं है, हाँ? आराम से उठना, ठीक है? अच्छा, हम जा रहे हैं। सुनो, कमरा में से आवाज आना चाहिए, टीवी का नहीं, मियाँ बीवी का। तू समझा? नहीं, तू समझा नहीं। प्यारी समझ गई।